अगर आपके घुटने में भी यहाँ पे कटकट ऐसी आवाज आती है तो आपको एक स्टेप करना है। आपको दोनों मुट्ठियों को ऐसे बंद करना है और दोनों घुटनों के बीच में रखना है। दोनों घुटनों को ऐसे बीच में दबाना है और जिस पैर में आवाज आता है उसको ऐसे उठा के बाहर और अंदर ऐसे 50 बार आपको करना है। अगर आपको मुट्ठी से डिफिकल्ट लगता होगा तो आप पिलो भी इस्तेमाल कर सकते हो। पिलो को आपको अंदर दबाना है और फिर वो पैर उठा के बाहर अंदर 50 बार करना है। ये ट्रिक से आपको 15 दिन में बहुत फर्क दिखेगा, तो ये आप जरूर रखना है।